हाय फ्रेंड्स, आज मैं आपको बताऊंगी मसाला चाय बनाना। ये हमारे सर्दी खांसी में भी बहुत फ़ायदेमंद है। आप इसे ध्यान से देखिए। इसमें आप लेंगे पत्ती, चाय पत्ती, शुगर, काली मिर्ची, अदरक, लौंग, इलायची, दालचीनी, 1 कप पानी, 1 कप दूध। अब हम गैस पे एक पतीला रखेंगे, गैस को ऑन करेंगे। ये मैंने पतीला रख लिया है। अब इसमें मैंने गैस ऑन कर ली है। अब मैं इसमें 1 कप पानी डालूंगी। इसमें देखिए, ये मैं पत्ती डाल रही हूँ। ये हम बाद में भी डाल सकते हैं यदि कलर ना दे। कुछ लोगों को डार्क पसंद होती है, कुछ लोगों को लाइट पसंद होती है, कुछ लोग मीडियम पीते हैं। मुझे मीडियम पसंद है, तो इसलिए मैंने इतनी ही पत्ती डाली है। अब हम चाय मसाला डालेंगे। देखिए, इसमें हम 2 इलायची लेंगे। इसमें हम लेंगे थोड़ी सी दालचीनी, सफिशिएंट है इतनी। इसमें लेंगे हम ये 4-5 काली मिर्ची। इसमें ओनली 2 लौंग लेंगे, हैवी होती है लौंग। अदरक लेंगे, मैंने इतनी अदरक ली है। मुझे अदरक ज़्यादा पसंद है, इसलिए मैंने इतनी ली है। आप इससे कम भी ले सकते हैं, और थोड़ी ज़्यादा लेंगे तो फट भी सकती है हमारी चाय, इसलिए बस इतनी ही सफिशिएंट है अदरक। आप चाहें तो इससे कम भी ले सकते हैं। ये सारा सामान मैंने खलबट्टे में डाल लिया है। अब इसे हम कूट लेंगे, बारीक कूट लेंगे इसको। अब ये सारा मसाला हम चाय में डाल देंगे। अब ये सारा मसाला हम चाय में डालेंगे। ये देखिए, खौली आना शुरू हो गई है चाय में। पानी को थोड़ा खदकाया जाता है दूध डालने से पहले, इसलिए ध्यान दें। थोड़ा ये मसाला डालने के बाद अच्छे से पानी को खदका लें। इसमें हम 2 चम्मच शुगर डालेंगे। ये 2। आप जैसी पीते हो, ज़्यादा मीठी तो थोड़ी और शुगर डाल सकते हैं, और फीकी पीते हैं तो कम शुगर डाल सकते हैं। थोड़ी सी और डालेंगे। थोड़े से पानी को खौलने देंगे, उसमें जो मसाला डालें इससे उसका स्वाद आ जाए, अच्छी तरह से स्वाद आ जाए। चाय जितने पेशेंस से बनाएंगे उतनी ही अच्छी बनती है चाय। आप मेरे तरीके से बनाएंगे तो डेफिनेटली आपको बहुत पसंद आएगी। ये देखिए, पानी अच्छे से खौल चुका है, पत्ती ने भी रंग छोड़ दिया है अपना। अब हम 1 कप इसमें दूध डालेंगे। कुछ लोग गाढ़ी पीते हैं तो पानी से ज़्यादा दूध रखते हैं, मैं इक्वल रखती हूँ। थोड़ा सा मैं ज़्यादा करती हूँ इसमें दूध। 1 कप से मैं थोड़ा सा ज़्यादा दूध डालती हूँ। किसी के यहाँ पतला दूध आता है तो पानी से ज़्यादा रखा जाता है। अब गैस की फ्लेम हम तेज़ कर देंगे। थोड़ा सा स्पून से हम घुमाएंगे। ये ध्यान रखिए, जब हम अदरक डालते हैं तो 1 खौली आने तक आप उसे तेज़ फ्लेम पे ही रखें, जिससे
हमारी चाय फटती नहीं है। कई लोगों की चाय फट जाती है, इसलिए पहले आप एक खौली आने दें, उसके बाद आप सिम पर करें, गैस को सिम पर करें। थोड़ा सा कटोरा जल रहा है, थोड़ी सी स्लो करूँगी मैं। ये देखिए, थोड़ा सा आप स्पून से चला सकते हैं। ये देखिए हमारी खौली आ रही है। अब हम इसे स्लो कर सकते हैं गैस को। ये देखिए इसमें कलर आ रहा है, चाय में अच्छा कलर आ रहा है। थोड़ा वेट करेंगे, थोड़ी देर हम सिम पर रखेंगे, 1 मिनट ज़्यादा से ज़्यादा। ऐसे ही खोलने देंगे थोड़ी देर। ये देखिए 1 मिनट हो गया है, चाय अच्छी खौल रही है। हमेशा चाय को आप तेज़ गैस पे बनाएं तो वो बहुत अच्छी बनती है। ये देखिए चाय में खौली आ रही है। आप ऐसे बार बार हिलाना है। इसमें 5-6 खौली लेंगे तब उसमें टेस्ट अच्छा आएगा चाय में। ऐसे घुमाएंगे चाय बार बार तो बहुत अच्छी बनती है। आप ऐसे सिम पे रखेंगे तो बिल्कुल अच्छी टेस्ट नहीं आएगा। आप सोचे सिम पे खोल रही है चाय और टेस्ट आएगा, बिल्कुल नहीं आएगा। आप ऐसे तेज करके घुमाएंगे चाय को, बहुत अच्छी बनेगी। उसमें जो पंचीलापन होता है चाय में वो चला जाता है। ऐसे हम 5 मिनट तक खौलाएंगे चाय को। देखिए हमारी चाय ने कलर भी दे दिया है। हमारी चाय बन चुकी है। हम इसे छानेंगे। मिनटों को ये देखिए 2 कप, ये मार्जिन से 2 कप चाय बनती है। कितना देखिए चाय के संग बिस्किट और नमकीन बहुत अच्छा लगता है खाने में। मैं ज़रूर लेती हूँ। अब आप ये चाय टेस्ट करिए और ज़रूर कमेंट में बताइए आपको कैसी लगी। आई होप आपको बहुत पसंद आएगी चाय, और आप अपने गेस्ट को भी पिलाएंगे तो वो बहुत तारीफ़ करेंगे। और ये कोरोना में बहुत फ़ायदेमंद है ये चाय। मैं रोज़ लेती हूँ 2 टाइम और अपने हस्बैंड को देती हूँ। हमें बहुत फ़ायदा करती है ये चाय, तो प्लीज़ आप ज़रूर ट्राई करें। थैंक यू फॉर वॉचिंग माई वीडियो।